हाँ छोटू, क्या हाल है? अरे जी सलाम अलैकुम। मौसम कैसा है? मौसम तो थोड़ा सा झाड़ वाला है। झाड़ वाला है कि बारिश हुई है? बारिश तो थोड़ी थोड़ी हुई है जी। थोड़ी थोड़ी हुई है। जी बेहतरीन मौसम नहीं है। बेहतरीन मौसम नहीं है। बेहतरीन मौसम होता तो पानी होता था, पानी नहीं है। पानी नहीं है? नहीं, इस इलाके में पानी सूख गया। सूख गया है? अच्छा, और क्या नहीं है इधर? और तो सब कुछ है जी। क्या सब कुछ? क्या रोड नहीं है। रोड नहीं है। रोड नहीं है? बिजली नहीं है। बिजली भी नहीं है? नहीं अच्छा, भी नहीं। क्या बच्ची नहीं है? सब कुछ नहीं है? नहीं है? नहीं है। हाँ, स्कूल पढ़ते हो या नहीं? स्कूल पढ़ते हैं, स्कूल टूटा गया। टूटा क्या? बिल्कुल नहीं है ना? नहीं है, उसमें पढ़ाई भी नहीं है। पढ़ाई भी नहीं है? नहीं है। अच्छा अच्छा।